रोम रोम भाइयों। सुल्तान, ये बता इंडिया का सबसे पावरफुल ट्रैक्टर कौन सा है? भैया जी बुलडोजर। जरा ये शुभ शब्द आपके मालिक से भी सुनवा दो। अच्छा। मालिक कह दो, वरना वो अपने 6 टायर से आपकी चटनी बना देगा। हाँ हाँ हाँ, इंडिया का सबसे पावरफुल ट्रैक्टर बुलडोजर तो है। और गदड़ी बेटा, ओ इंडिया का नंबर 1 वाला पद छीन लिया तो कोई बात नहीं, महिंद्रा में सबसे पावरफुल मैं ही हूँ। कोई कुछ बक रहा है क्या? अरे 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 अरे, नहीं नहीं नहीं, हमने कहाँ कुछ बोला। अरे वो तो मेरे भैया ये बोल रहे थे कि एमपी में सबसे ज्यादा पावरफुल मैं ही हूँ। का कची बक रहे हो का?